इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे C295 ट्रूप कैरियर एयरक्राफ्ट के बारे में, जिनके कुल 56 यूनिट को खरीदने का निर्णय भारत ने 2021 में ही ले लिया था और इन 56 एयरक्राफ्ट में से 40 एयरक्राफ्ट का निर्माण भारत के वडोदरा में किया जाना है। इसके लिए टाटा और एयरबस ने एक डील पर साइन कर लिया है। वहीं बाकी के 16 एयरक्राफ्ट हमें बनी बनाई स्थिति में स्पेन से प्राप्त होगा। इसके साथ ही यह फर्स्ट टाइम है जब किसी प्राइवेट कंपनी के द्वारा भारत में ही मिलिट्री एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चर किया जा रहा हो। और अब यदि इस एयरक्राफ्ट के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस एयरक्राफ्ट का मैक्सिमम स्पीड 480 किलोमीटर पर आवर तक है। इसके साथ ही इसमें रियर रैंप डोर उपलब्ध है, जिसकी मदद से पैराट्रूपर्स जंप कर सकते हैं या फिर कार्गो को ड्रॉप किया जा सकता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये विमान शॉर्ट टेक ऑफ कर सकता है, वहीं सेमी प्रिपेयर्ड सरफेस पर लैंड कर सकता है।